आपने अपने पेंटिंग्स में उसको डाला, इट्स जस्ट अमेजिंग. इट्स जस्ट अमेजिंग बिकॉज दिस इज फर्स्ट टाइम आई एम सीइंग. आप रियल लाइफ में आप देख रहे हैं कंक्रीट जंगल, मुंबई से कंक्रीट जंगल, लेकिन इस कंक्रीट जंगल को इन्होंने, पटेल साहब ने इस तरह से एक लैंडस्केप में लाइफ डाला, इट्स जस्ट अमेजिंग. आई लव इट. थैंक यू. रियली अमेजिंग. थैंक यू वेरी मच. मुझे इनका तो ऑब्जर्वेशन है और अप्रिसिएशन से, और उन्होंने जो मुंबई को देखा है वो आपने बराबर पहचाना और पेंटिंग आपने उसी वे से बराबर एस्थेटिक वे से देखा है उन्होंने. थैंक यू. एक्चुअली जब भी आप खिड़की से खोलो देखो तो सिर्फ कंकड़ ही दिखता है, लेकिन आपकी नज़र जो उसमें देखी एक अलग अंदाज और वो आपने पेंटिंग में डाला, तो काबिले नाजवाब. बहुत बहुत अच्छा. थैंक यू वेरी मच एंड पीपल विल लव इट. थैंक यू सर. एक्चुअली ये बॉम्बे का जो पूरा, मैं कॉलेज में था सर जीजस स्कूल ऑफ आर्ट में से, मैं बीएफए किया 1994 में, और तभी एक लैंडस्केप मुझे कॉलेज के टाइम से ही बॉम्बे का जो भी एरिया है, और ये तो उस टाइम पे फिर मुझे वो सभी क्राउडेड जो है, कॉम्प्लेक्सिटी है, ये कॉम्प्लेक्सिटी मुझे तभी से मैं पेंट करते आया. और फिर इस यहाँ का जो जो स्लम में जो अपन कोई भी स्लम में जाते हैं तो इधर से कुछ लाइट आता है, उधर से अंधेरा होता है, तो वो जो एब्स्ट्रैक्शन है ना, वो एब्स्ट्रैक्शन मुझे पहले से ही इंटरेस्टिंग था. मुझे अच्छे पेंटिंग सीनरी वगैरह अच्छे नहीं लगते थे. पेंटिंग है ना, क्या होता है कि ऐसा भरा हुआ है कुछ, ऐसा अपने मन से कुछ फ्लो किया है, उस टाइप का मुझे अच्छा लगता था. तो यही मैंने फ्लो, ये जो फ्रीडम है, ये जो पूरा, तो वही मैंने पेंट कर दिया, और मुझे वही है बॉम्बे का सभी चीज़ें, सभी कॉम्प्लेक्सिटी अच्छा लगा. I think Mr. Lalit Patil has really captured the essence of Bombay. I love the way he has painted it, and that he has done it spot painting on the spot. And there are very few people who've done work like this. I'm usually impressed with what he's done. And he's really got the essence of the slums, because I have a pretty good idea, Sudharak, and I have a very good idea of how the slums of Bombay are. So I think he's done an excellent job, and I'm very happy. Very rarely people paint slums. Always people paint very happy pictures, but he's brought out the real picture of Mumbai, and I must congratulate him for it. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. I think it's a very our Bombay. It is, you know, when you come and see the Bombay, so Bombay looks like this. So it's very integral part of him, as we are part of the Bombay city. And you know, when you enter this Bombay, and it's a very unseen Bombay, you know, it's after 6:30, 7 o'clock when everything goes off, and then he kind of, you know, as a creature, kind of creature, he goes and draws those landscapes. I think it's a very beautiful way of seeing the city, and which is after, you know, the hours started. You know, so I think it's very, and it's our own Bombay. It's not, we have seen every day, but we have seen it collectively together at this place. So, which is your favorite place? No, I think it would be wrong for me to say I like this or I like that, because all are very good. All he has put all his heart and soul in every work of his. For me to now say this is good or this is bad or this is better would be wrong. I think all have a similar theme, so I think all of them are very good. I think it's very familiar. Anybody who's but these I find very interesting. This concept very interesting. It's breaks the monotony of the other painting. I think this is very creative, very different. This work, that work, and the one on the table, which not too many people have seen, are very, very good, very interesting, very unique. Yeah, but this is a very integral part of Bombay. You know, recycling. Recycling. So Bombay is just kind of recycle everything. So it's very connected. And if you see all the landscape, you know, every landscape is part of us. Like we have already been moved in that spaces. But only thing, as an artist, he viewed it very immensely, draw it then, and we couldn't see it. So we, like photographer, artist, sees. So I think it's a very Bombay show. थैंक यू.
सर एक्सप्लेन डाउन से मिलते सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगी मुझे बचपन से ही पेंटिंग करना अच्छा लगता है. अगर मैं सिंगर नहीं होती तो मैं शायद पेंटर बन जाती. पेंटिंग मुझे बहुत पसंद है और ललित जी का जो जितने सारे इसमें उन्होंने लगाए हैं पेंटिंग्स बहुत ही अच्छा है. और जो रियल लाइफ में रियलिस्टिक जो है जो बॉम्बे के जो आप खुद ही देख रहे हैं जिसमें धारावी का है बहुत सारे जिसमें इतने बड़े बड़े बिल्डिंग उसके पीछे चाली उसके पीछे जो सब कुछ है रियलिस्टिक बहुत अच्छा उन्होंने इस तरह से पेंट किया कि बहुत अच्छा लगा मुझे एकदम जैसा रियल. ऐसा लग रहा है आपको भी एक दो पेंटिंग घर पे ले जाए? ऐसा तो लगता है लेकिन क्या है आपको मालूम है इतना सारे गिफ्ट मुझे मिलता है कहाँ रखूँ ये भी बात है. बट ऑफकोर्स इट्स अ रियली ग्रेट पेंटिंग्स आई रियली अप्रिशिएट. और ललित जी ने बहुत अच्छा आयोजन किया है पेंटिंग्स बहुत अच्छा किया है. इट्स अ ग्रेट पेंटर आई विश हिम ऑल द बेस्ट. क्या लगता है मुंबई की हलचल को प्रॉपर तरीके से दिखाने की कोशिश की है सही तरीके से एकदम? बिल्कुल बिल्कुल उन्होंने बहुत अच्छा तरीके से निभाया है उन्होंने लगता है मतलब इतना आप देखेंगे तो आपको लगेगा अरे हाँ ये तो ऐसे ही है. थैंक यू सो मच. थैंक यू मैम. थैंक यू मैम. आज इस पेंटिंग एग्जीबिशन में आप आई है मुंबई की हलचल मुंबई की भीड़ भाड़ मुंबई की जान दिख रही है पेंटिंग्स में आपको कैसा लग रहा है पेंटिंग्स और कितनी खुशी आ गया? एक्चुअली जब मैंने मुझे बताया गया था कि पेंटिंग का कॉन्सेप्ट क्या है बट जब मैं यहाँ पर आई तो एक्चुअली मुझे लग रहा है कि ये वाकई ये बॉम्बे को एक बहुत बेहतरीन तरीके से इसको यू नो एक नक्शे में उतारा गया है. अब मुझे पता चला कि ये तो स्पॉट पेंटिंग भी की गई है जहाँ पर ओरिजिनल लोकेशन में जाकर ये स्पॉट पेंटिंग की गई है. तो मुझे लगता है ये काबिले तारीफ है कि अगर कोई हमारे बॉम्बे को कि कहीं पर भी कोई चीज़ में ना ऐसा डार्क है. मुंबई इज़ द सिटी ऑफ डार्क. बॉम्बे इज़ द सिटी ऑफ ड्रीम्स एंड ड्रीम्स आर ऑलवेज वॉच व्हेन यू आर इन डार्कनेस. सो आई फील कहीं पर भी ऐसा नहीं दिखाया गया कि कुछ सैड है. देयर इज़ ऑलवेज लाइफ कुछ चल रहा है कुछ हो रहा है देयर इज़ इमोशन कुछ बहुत इट्स डार्क बट स्टिल ब्राइट. सो आई क्वाइट लाइक हिज कॉन्सेप्ट. आई लव द वे ही इज़ एक्चुअली प्रोजेक्टिंग हिज विजन फॉर बॉम्बे. And all the best to him and I wish him great success with the concept like this and with artists like this. I think we are only going to fly. Are you planning to buy something or excited to buy it? I will. I just came in and I will definitely see into it. Let me speak to the artist. I just met him for a very brief moment and I want to congratulate him for such a fantastic job. And yes, I think something like this should be there in everyone's you know, drawing room for that matter because Bombay, you cannot miss this. Anything else you want to speak? Nothing much. I wish the artist, Mr. Patil, a great success, great victory. I think it's always an achievement to get your thoughts in canvas. बड़ा आसान इतना आसान नहीं होता है यू नो बहुत आसान होता है बोलना कि आप अपने थॉट्स को बोल सकते हो बट एक कैनवस में उतारना एक आर्टिस्ट की सही जिम्मेदारी होती है और एक आर्टिस्ट ही सही तरह से उसे कर सकता है. सो आई फील ही इज डन अ वेरी गुड जॉब एंड अ ग्रेट जॉब एंड आई विश हिम ऑल द वेरी बेस्ट. थैंक यू सो मच. अबाउट मुंबई एंड मुंबई इज लाइक द लाइफ इन द एंटायर वर्ल्ड. So it's amazing what he has implemented in the paintings. So it's lovely. It's a lovely experience coming here and I'm very fond of his paintings. It's quite nice. You are also a celebrity dietitian. So yeah. This is something very different from that. So kitna acha lag raha hai aapko ki Mumbai ki acha nazar nahi aa? Yeah, so being a nutritionist, you know, I have clients all over the world. And I've visited all over the world, but Mumbai is something which I'm very fond of. My heart is here. So that's why the Bombay paintings are close to me. Yeah, so these paintings are very close to me. I love them. जो मुंबई में पहले से ही जैसा कि 30 years before मैं आया था तब कॉलेज में था तभी ऐसे ही मुझे सुंदर सुंदर चित्र अच्छे नहीं लगते थे निकालने के लिए तो पेंटिंग में मुझे ऐसा लगा कि वो नाइट में कुछ बहुत सारा कॉम्प्लेक्सिटी है ना बॉम्बे में तो ये कॉम्प्लेक्सिटी पेंट करने के लिए पेंट कर ऐसा अच्छा लगता था कि इससे बहुत सारा भरा हुआ है इससे कॉम्प्लेक्सिटी है. और कहीं भी स्लम एरिया में भी जाएंगे तो यू कैन सी अप एंड डाउन. अगर कुछ हिल साइड पे भी घर है ना तो उसमें आप इस साइड से जाते उस साइड से देर इज़ एब्स्ट्रैक्शन इज
only thing is this is the abstraction. So I painted here. And these are all yes. So even I'm born and raised in Mumbai, so obviously Mumbai is very close to me. I love the painting. It's beautiful. काम किया है तो इसका उनका जो इंटरेस्ट है सिटी को देखने का एक नज़रिया है उन्होंने वो प्रेजेंट किया है और हम उनको बहुत सालों से देख रहे हैं तो उनके कामों में जो बदलाव हुए हैं तो वो भी सुपर है मतलब अलग अलग तरह से उन्होंने पेंट किया है और उसमें का ये सीरीज़ का काम है और अभी तक के काम में उन्होंने उसके सिटी के जो डिटेल्स है बिल्डिंग से लेके अभी के जो स्लम्स है तो डिटेलिंग में बहुत सारा काम किया है तो आई होप आप लोग भी बहुत सारा इन्जॉय किया रहेगा ये काम ओके थैंक यू सर थैंक यू मेरे हस्बैंड काफ़ी साल से पेंटिंग कर रहे हैं और मैं काफ़ी साल से उनको देखते आ रही हूँ क्योंकि उनका डेडिकेशन बहुत है पेंटिंग के बारे में तो वो जो क्रिएट करते हैं मुझे अच्छा लगता है थैंक यू आप कहेंगे सो यस्टरडे हम आए थे यहाँ पे वी वर लाइक वेरी एक्साइटेड बिकॉज फर्स्ट टाइम देयर इज अ लॉट ऑफ मीडिया ओवर हियर एंड You know, we are getting to show his all of his mehnat here. So we are really excited and hope this goes as a great show. Paintings में काफी detail work है, बहुत detail work है, और कुछ spot painting भी की गई है, ऐसा मैंने सुना है. तो उस बारे में क्या कहेंगे? क्योंकि बहुत detailed work, especially सब slum areas का दिमाग. हाँ उसको नाइट लैंड्स के बहुत अच्छे लगते हैं और छोटे छोटे डिटेल्स फॉलो करना छोटी छोटी चीज़ में एंजॉय करना उसको अच्छा लगता है इसके लिए वो स्लम एरिया में ज़्यादा वर्कआउट करता है ऑन द स्पॉट जाके सो ही हैज़ अ हैबिट दिस ऑफ नाइट लैंडस्केप फ्रॉम थर्ड ईयर ऑफ हिज डिग्री व्हेन ही वाज़ एजुकेटेड एंड देन ही वेंट इनटू दिस कॉन्सेप्चुअल वर्क दिस व्हिच इज दिस ही एक्सपेरिमेंटेड अ लॉट विद अदर मीडियास And then he was like, Arre, let's go back to my identity, which is night landscapes. So this year, he experimented again with night landscapes, and this is the result. So about detailing, he goes on spot, and then he just imagines ki ye jagah achhi lag rahi hai. So then, and sort of abstraction comes into his hand. So jo bhi hai, the flow you can see, like from third year to this. This is sort of a masterwork only because of the practice. Exhibition ke aaj tak hai ki all bhi din tak hai exhibition sahi exhibition. Exhibition 1 week hai. Acha. 15 August. 15 August tak hai exhibition. Aaj ka pehla din hai. Thank you. Thank you. Thank you.